मौलवी कोल्ड ड्रिंक की बोतलें निकाल रहा था, तभी सामने से एक चोर कोल्ड ड्रिंक की एक पेटी डब्बे में छुपा लेता है। कोल्ड ड्रिंक की पेटी गायब देखकर मौलवी चौंक जाता है और ऊपर नीचे देखने लगता है। तभी इस आदमी के पास जाता है और कहता है, मेरी कोल्ड ड्रिंक की बोतलें गायब हैं। आप अभी यहाँ से गुजरे हैं, कहीं आपने तो नहीं उठाया? चोर कहता है, तुम्हें दिखाई नहीं देता, मैं तो इस डिब्बे में पानी ले जा रहा हूँ, मैं चोरी क्यों करूँगा, मेरा समय बर्बाद मत करो। और वहाँ से जाने लगता है। ये दूसरे चोर के पास जाता है और कहता है, पीने के लिए तो मिल गया, अब खाना कहाँ से लाएंगे? टकला कहता है, खाना मैं लेकर आता हूँ। टकला डिब्बा लेकर जाता है। इधर ये आदमी चिकन बना रहा था। ये टकला चुपके से चिकन को डिब्बे में छुपा लेता है और वहाँ से भागने लगता है। मौलवी कहता है, तुमने मेरी बोतलें देखी हैं क्या? टकला कहता है, मुझे कुछ नहीं देखना, जाने दो मुझे। तभी आदमी चिकन गायब देखकर चौंक जाता है। मौलवी कहता है, मेरी बोतलें जब गायब हुई थी तब एक आदमी यही डिब्बा लेकर जा रहा था। तब टकला ईंट से टकराता है और चिकन नीचे गिर जाता है। ये दोनों उसे देख लेते हैं और टकले का पीछा करते हैं। तब दोनों को पकड़कर धुलाई करते हैं।